दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, क्योंकि इस चैनल पर जब भी कोई वीडियो अपलोड किया जाएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले, और ये सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, हम इस प्रकृति के सामने बेहद छोटे हैं। जब ये प्रकृति अपने रौद्र रूप पे आती है तब हमारी साइंस और टेक्नोलॉजी भी किसी काम नहीं आती। दोस्तों, इस साइंस और टेक्नोलॉजी के बल पर हम मनुष्य जाति अपने आप को बेहद गर्वीला महसूस करते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि इस प्रकृति के सामने हम बेहद छोटे हैं। दोस्तों, आज के इस एपिसोड में हम आपको प्राकृतिक आपदाओं के ऐसे 7 सनसनीखेज वीडियोस दिखाएंगे जिनसे पता लगता है कि हम मनुष्य जाति इस प्रकृति के आगे बेहद छोटी है।